सो हेलो फ्रेंड, आज मैं आपके लिए लाया हूँ 100 प्लस ट्रेडिंग साउंड इफेक्ट पैक जो आपके वीडियो को और भी ज़्यादा अमेजिंग बना सकता है। तो वीडियो को पूरा देखें, क्या पता आपको इस साउंड इफेक्ट कभी मिला ही नहीं। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कि आपको इस साउंड इफेक्ट में कौन कौन से साउंड इफेक्ट मिलते हैं। अगर आपको इस तरह की साउंड इफेक्ट डाउनलोड करना है तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए इंस्टाग्राम लिंक पर क्लिक करें और हमें फॉलो करके कमेंट में साउंड इफेक्ट लिखकर सेंड करें, तो आपको डीएम में साउंड इफेक्ट मिल जाएगा। अगर आप बिना फॉलो किए कमेंट में मैसेज करेंगे तो आपको डीएम में नहीं मिलेगा। फिर आप बाद में नहीं कहिएगा कि आपने नहीं